तो दोस्तों आज आए हैं हम शूटिंग रेंज में। शूटिंग रेंज में नायरा और नायरा के पापा आज करने वाले हैं रेंज फायरिंग। देख सकते हैं हमारे पास में ये पिस्टल है बच्चों वाली, मार्केट में 80 रुपए की मिलती है। इसके साथ ये तीर आती है, तीर, इसे हम निशाने लगाने वाले हैं। आप देख सकते हैं हमारे पास एक घोड़ा गाड़ी है, उसके ऊपर एक बॉल रखी है और उसके ऊपर हमने टारगेट रखा है। देख सकते हैं उस टारगेट में 100 लिखा हुआ है, अगर आपको दिख रहा हो सही से, तो हमें 100 पे निशाना लगाना है। तो चलिए पहली बारी नारा स्टार्ट करेगी। नारा चलो स्टार्ट। लेट जाओ, पहले पहले लेटो, बंदूक रखो, बंदूक रखो, हाँ लेटो, बंदूक उठाओ, गोली डालो बंदूक में, चलो निशाना लगाओ। अब देखते हैं नारा निशाना कैसे लगाती है। चलो, नायरा ने पहला चांस मिस कर दिया। चलो दोबारा, दूसरी बंदूक, दूसरी गोली डालो। यही लेटे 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 लेटे। नारू कैसा लग रहा है आपको? अच्छा लग रहा है क्या? चलो दूसरी बंदूक, फिर से लेटो। ऐसे करना है, ठीक ठीक है, ऐसे करो। चलो आज वीडियो में क्या होने वाला है, आज हम वीडियो में करने वाला है वो जेब से था, उसके ऊपर हम ये जेब से करने वाले हैं। ओके, चलो फिर करो। अरे पास नहीं जाने रे बाबा। ओ नारा ने, अच्छा नारा जीत गई। दिखाओ दिखाओ नारा कैसे जीते आप। ऐसे करो, ये देखो नारा ने ये गिरा दिया है, तो नारा जीत गई है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। थैंक यू गाइस, बाय गाइस, बाय कर दो सबको। बाय। कल मिलेंगे।